हाउस बिल्लातान बसमिल्लामान रहीम व सदरी वयुसर अमरी वाहक्ता तम लसानी यफ़ाह कौली असल वरम्त लि दोस्तों रोज़ा दीन इस्लाम का एक अहम रुकन है माह रमज़ान के पूरे रोज़े अल्लाह ताला ने हम मुसलमानों पर फ़र्ज़ किए हैं इस महीने में मुसलमान के अंदर सब्र पैदा होता है और इस माह में अल्लाह ताला ने रोज़ेदार के लिए अपने पास बहुत से इनामत जमा कर रखे हैं इस माह को नेकियों की फ़सलें बाहर कहा जाए तो कुछ गलत ना होगा आइए आज हम अल्लाह ताला के अता किए गए चंद इनाम का तस्करा करते हैं दोस्तों जो मुसलमान सवाब हासिल करने की नीयत से इस माह मुबारक के रोज़े रखता है और इस माह मुबारक की रातों में कयाम करता है यानी तरावी अदा करता है तो अल्लाह ताला उसके पिछले तमाम गुना माफ़ कर देता है इस सिलसिले में हजूर पाक अलैहि वसल्लम का इरशाद है जिसने ईमान और अजर की नीयत से रमज़ान के रोजे रखे और उसकी रातों में कयाम किया उसके पिछले गुना माफ़ कर दिए गए दोस्तों अगर देखा जाए तो रोज़ा एक मशक्क़्त वाली इबादत है हम दिन भर रोजे की हालत में ना कुछ खाते हैं ना पीते हैं लेकिन अवतार के वक्त अल्लाह ताला हमें खुशी और सकून अदा करता है जब हम भूख प्यास और कमजोरी की हालत में अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों से रोजा अवतार करते हैं तो एक अजीब सा सुकून और खुशी हमें मिलती है इसके अलावा रोजेदार आखरत में जब अपने रब का दीदार करेंगे तो उस वक्त की खुशी की तो कोई हद ही नहीं होगी इस बारे में रसूल इरशाद है रोजेदार के लिए दो खुशियां हैं एक खुशी उसके अवतार के वक्त और एक खुशी अपने रब से मुलाकात के वक्त रोजों की फजीलत के बारे में सही मुस्लिम में एक और हदीस मुबारक है हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह से रिवायत है उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि अल्लाह ताला का इर्शाद मुबारक है मुसलमान का हर अमल उसके अपने लिए है मगर रोजा खास मेरे लिए है और मैं ही उसका बदला दूंगा और रोज़ा ढाल है तो जब तुम में से कोई रोज़ा रखे तो वो बेहुदा गुफ्तू ना करे और ना ही कोई बुराई का काम करे और अगर कोई उसे गाली दे या उससे झगड़े तो उसे चाहिए कि वो आगे से कह दे कि मैं रोज़े से हूँ मैं रोज़े से हूँ कसम है उस जात की जिसके कब्ज़े में मोहम्मद अलैहि वसल्लम की जान है कि रोज़ा रखने वाले के मुंह की बू अल्लाह के नज़दीक क़यामत के दिन मुश्क की खुशबू से ज़्यादा पाकिज़ा और खुशबूदार होगी सुभान अल्लाह दोस्तों अल्लाह माह मुबारक में एक और बहुत ही शानदार इनाम मुसलमानों का अता किया है जो कि है सहरी ये सहरी की ही फज़ीलत है कि मुसलमान रात भर खाना पीना जारी रख सकता है वरना पहले की उम्मतें तो पूरे 24 घंटे का रोज़ा रखा करती थी और अब भी अहले किताब अपने रोज़े सूरज गरूब होने के बाद अवतार करते हैं और कुछ ही देर बाद दोबारा शुरू कर लेते हैं बिन हज़रतमर आस रजी ताला तू से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्ला वसल्लम ने इशात फरमाया हमारे रोज़े और अहले किताब के रोज़ों के दरमियान सहरी खाने का फ़र्क है यानि पिछलों के रोज़ों में सहरी खाने का कोई तसुर ही नहीं था और ना ही अल्लाह की तरफ से हुक्म था ये नाम तो सिर्फ उमत्त मोहम्मदियाँ को ही दिया गया है बेशक रोजे की रातों में खाने पीने पर कोई पाबंदी नहीं है अलबत्ता एक हद मुकर है सूर्य बकरा में अल्लाह ताला का इशाद है और खाओ पियो यहां तक कि सुबह की सफेद धारी रात की सयाह धारी से अलग नजर आने लगे दोस्तों ये वो वक्त है जिसे हम पॉप फटना कहते हैं जब एक लकीर सी मशरक़ में नजर आती है ये गोया तुलुए फजर है इस वक्त शहरी ख़त्म कर देने का हुक्म है आजकल के दौर में तो ये लकीर हम यकीनन अपनी आंखों से नहीं देख सकते ये तो जंगलों वीरानों में जहाँ कोई और रोशनी ना हो वहीं देखी जा सकती है लेकिन इसका हल अल्लाह ताला ने पहले से ही हमें अता कर रखा है घड़ियाँ मोबाइल टीवी, बहुत सी सोर्सेज अलहमदिल्ला हमारे पास मौजूद हैं जिनसे हम असल तुलुए फजर का वक्त मालूम कर सकते हैं शहरी की वजह से माह रमज़ान की रौनक तो बहुत ही बढ़ जाती है उसके साथ साथ तहाजद की नमाज अदा करने का मौक़ा भी आसानी से मिल जाता है हम में से ज़्यादातर लोग साल भर तहजद की नमाज नींद के बाय अदा नहीं कर पाते मगर इस माह में शहरी की बदौलत नमाज तहजद बसानी अदा की जा सकती है बस दिल में नियत होनी चाहिए और इससे सैरी के वक्त का सवाब भी डबल हो जाएगा सैरी खाने का भी सवाब और तहाजुद पढ़ने का भी सवाब दोस्तों सैरी खाने की भी बड़ी फजीलत है खुद रसूल अल्लाह सल्हसम ने हुक्म दिया है सैरी खाया करो क्योंकि सैरी के खाने में बरकत होती है दोस्तों माह रमज़ान बेशक बड़ी फजीलत वाला महीना है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है जब रमज़ान का महीना आता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दो जख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को क़ैद कर दिया जाता है इस माँ की जितनी भी फजीलतें बयान की जाएं कम है एक और हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर मोमिन रमज़ान की अस, असल फज़ीलत जान ले तो वो तमन्ना करेगा कि सारा साल ही रमज़ान रहे तो दोस्तों जब इतना अहम और इतनी फजीलत वाला महीना अल्लाह ताला हमें इनायत कर रहा है तो हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि हम उसका एहतराम करें और उससे जितना फ़ायदा हो सके उठा लें रोज़े की हालत में सिर्फ़ खाना पीना छोड़ देना ही काफ़ी नहीं है बल्कि अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए बुरे कामों से दूर रहकर रोज़ा मुकम्मल करना ही असल परहेज़गारी है रोज़ा ये नहीं है कि सिर्फ़ नियत कर ली गई और कारोबार में आम बातचीत में झूठ भी बोल रहे हैं गईबत करने में भी मसरूफ़ हैं चुगलखोरी भी चल रही है इसके साथ साथ फिल्में भी देखी जा रही हैं वीडियो गेम्स और सोशल मीडिया पर भी वक्त ज़ाया कर रहे हैं और उस पर यह कहना कि ऐसा करके हम रोजे को बहला रहे हैं ये दुरुस्त अमल नहीं है रोज़ा रख कर उसकी हिफाजत और एहतराम करना रोज़ेदार की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है रोज़ा पूरे जिसम का होता है कानों का भी आँखों का भी जबान का भी और हाथ पाँव का भी इसलिए ज़रूरी है कि ना तो बुराई को देखें ना सुने और ना ही जबान से बुराई का ज़िक्र करें ना ही अपनी ज़बान की तेज़ी से लोगों की ज़िंदगियों में जहर घोलें रोज़े में कमज़ोरी के बायस अक्सर गुस्सा आ जाता है और अल्लाह ताला ने इस गुस्से को कंट्रोल करने का हुक्म दिया है तो अपने हाथ पाँव को भी लड़ाई झगड़े से रोकें और ज़बान को भी अपने काबू में रखें अपनी ज़बान को काबू में रखने का बेहतरीन तरीका है कि दरूद पाक का व्रद करते रहें और साथ साथ कलमा तैयबा का विरत भी जारी रखें अल्लाह ताला से दुआ है कि वो ना सिर्फ पूरा रमज़ान बल्कि सारा साल हमें बुराई से बचा कर रखें और माह रमज़ान सेहत व तंदरुस्ती के साथ मुकम्मल करने की तोफ़ी अता करें आमी इन सुमी आखिर में आप सबसे मेरी एक दरख्वास्त है कि प्लीज़ लोगों में आसानियाँ बाँटें अल्लाह ताला इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी आसानियों से भर देगा आज की वीडियो में बयान की गई तमाम अहादीस सही मुस्लिम शरीफ से ली गई हैं दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें दुआओं में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज़